दोस्तों एक बहुत बढ़िया वीडियो आपके लिए लाया है एस रिकॉर्ड्स। प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ आप देख सकते हो ईंटों को मतलब फिजूल में इस तरीके से एक ढेर बना के हीप बना के फेंका गया है। बहुत ही गलत प्रैक्टिस है। जब भी ईंटें चढ़वाएं तो एक टावर बनवाएं और अच्छे से सिस्टमैटिक वे में लगवाएं जिससे काउंटिंग अच्छे से हो सके, ईंटों में तरी अच्छे से हो सके। और हमेशा ईंटों को खड़ा लगाना चाहिए इस तरीके से, जिससे पानी जो है बिफोर किसी भी ब्रिक वर्क ईंटों को आराम से मॉइस्चर मतलब पानी मिल सके। और इस तरीके से करेंगे तो ना तो तरी होगी, एक फिजूल लोड आ रहा है, ये चीज़ बीम पे होनी चाहिए थी। और काउंटिंग भी करने में भी बहुत दिक्कत आती है। तो ये ब्रिक के साथ साथ मटेरियल के साथ साथ आपके टाइम की भी नुकसान है। आपको पता ही नहीं कितना ईंटा पड़ा है और कितना ब्रिक वर्क के लिए यूज़ होगा।